हेलो फाइनली गाइस, मेरा स्वागत है आप लोग के ब्लॉग में। अभी हम पहुँचे हैं गोंडा उतरौला और ये रही मेरी काला घोड़ा। अब ये चलने को तैयार है पटना। अभी मैं आपको आगे की वीडियो भेजता हूँ पटना पहुँच के। और वो रहा मेरा टीम का बंदा गया सिगरेट लेने, वो रहा। ऐसी बस सपोर्ट करो, प्यार करो, फॉलो करो, अनसब्सक्राइब करो।